अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू नूरुल्लाह कलेक्शन। कैसे हैं आप सब? अच्छा जी, सबसे पहले आप लोगों को दिखाऊं, बड़ी क्यूट सा एक और डील मिल रही है आप लोगों को। ठीक है, ये चेक करें। इस तरीके का पल्स के अंदर यहाँ ये पूरा कार्ड है। ठीक है, ये चेक कर लें। इसके अंदर सब तरह के जो है ना ये पल्स में छोटे बड़े हर तरह के इसके अंदर पूरा एक कार्ड इसके अंदर चला जाएगा। ठीक है जी, इसी तरीके से ये फिश वाला बहुत ही खूबसूरत सा जो है ना ये चेक करें। ठीक है, ये चेन लॉकेट चला जाएगा। इसी तरीके से बहुत ही ब्यूटीफुल से जरकन के जो है ना ये मैं आप लोगों को शो करवाती हूँ। ठीक है, बहुत ही प्यारे से ना ईयर रिंग्स हैं। ठीक है, ये चेक करें। ठीक है, ये देखें। ठीक है, इस तरीके के ईयर रिंग्स हैं ये जरकन के, बहुत ही खूबसूरत और आउट क्लास। ठीक है, बहुत अच्छी जो है ना क्वालिटी पे बने हुए हैं। ठीक है, एक इसके अंदर इसका पैकेट चला जाएगा। ठीक है जी, एक ये मिल जाएगा आप लोगों को इसके अंदर। इसी तरीके से आप लोगों को मिलेगी चेन इस तरीके की बिगर साइज़ में। ठीक है, ये चेक करें। बहुत ही खूबसूरत सा इस तरीके का